अस्सलाम वालेकुम सभी दोस्तों को मेरा प्यार भरा सलाम। और जैसा कि मैंने अभी आपसे वादा किया था कि मैं अभी लाइव आऊँगा कि बर्ड्स के जो है हेल्थ केयर और ब्रीडिंग और उनको क्या देना चाहिए कि फीड में क्या क्या देना चाहिए जिससे वो हेल्दी रहें। तो मैं आपको बताता हूँ कि मैं जो देता हूँ पिछले कई सालों से मैं देता हुआ आ रहा हूँ और आगे भी मैं ये कोशिश साथ ही साथ मैं देखिए सबसे पहले ही बात तो मैं इनको ये मिक्स सीड देता हूँ भिगोकर पानी में भिगोकर मैं ये सीड्स देता हूँ जिसमें आप देख सकते हैं कि ये गेहूँ राजमा मूंगफली उड़द चना मूंग मसूर सभी हैं। आप देख सकते हैं ये देखिए ये सभी तरह के मैं मिक्स सीड का मिला रखे हैं। ये ऑल सीज़न चलते हैं। ऑल सीज़न के बाद मैं इनको भिगो कर भी देता हूँ तो मैं आपको दिखाता हूँ कि मैं किस तरह से भिगोता हूँ कि ये मैंने इसमें निकाल रखा है और इसको आपको इस तरह भिगोना है। आधे गिलास में आपको आपके बर्ड्स के हिसाब से रखना है। आपके बर्ड्स जितने हैं आपको उस हिसाब से वो रखना है दाना और उसमें आधे से ज़्यादा इसको भिगोना है पानी भरना है। और ये तो हुआ फीडिंग के लिए। इसी के साथ में इनको फ्रूट्स वेजिटेबल्स और ये देखिए ये कंगनी भी देता हूँ मैं। ये अभी काचरी है, ये काचरी दी थी मैंने अभी। और माशाल्लाह आप मेरे बर्ड्स देख सकते हैं एक्टिव हेल्दी। ऊपर वाले की रहमत है। ये मेरा ब्रूज़र और ये गोल्डी। और पानी में मैं देखिए ये रखता हूँ अभी थोड़ी देर पहले रखा था, ये उन्होंने थोड़ा गंदा कर दिया है। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ कैल्शियम मैग्नीशियम क्लोरीन के लिए आपको जो है बर्ड्स को जो आपको देना है जो सबसे ज़रूरी है कैल्शियम ब्लॉक के अलावा जो मैं जो देता हूँ ये देखिए मैंने पहले कैल्शियम ब्लॉक बनाया था। वो कैल्शियम ब्लॉक में मैंने ये क्ले मिला रखी है, ये देख सकते हैं आप। क्ले में मैंने कैल्शियम ब्लॉक मिला रखा है। इसमें नमक भी है, देखिए ये नमक है, ये काली मिट्टी है। इसमें काली मिट्टी सफ़ेद मिट्टी कैल्शियम ब्लॉक पीओपी वगैरह में डाल रखा है मैंने। एक वक्त तो मैं इनको भीगा हुआ डालता हूँ, एक वक्त जो है खाली सूखा हुआ डालता हूँ जिसमें कंगनी भी डालता हूँ मैं। ये आप देख सकते हैं ये कंगनी, ये मेरे पास कंगनी है। ये देखिए आप ये कंगनी भी देता हूँ। और ब्रीडिंग फार्मूला जो बहुत ही सक्सेसफुल है मेरे पास, जो मैं ब्रीडिंग अक्सर लोग ये कहते हैं कि हमारे जो बर्ड्स हैं वो ब्रीडिंग नहीं कर रहे, 2 साल हो गए 2.5 साल हो गए। तो उनके लिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये कैप्सूल जो है बहुत ही ज़बरदस्त इसका रिज़ल्ट है। इसको मैंने भी कई बार आजमाया है अपने बर्ड्स पे, जिसमें मेरे बर्ड्स जो थे ये देखिए मेरी ये आपको एवियन एसी के नाम से मिल जाएगा मार्केट में। इसमें जो विटामिन ई, जर्म ऑयल, एंटीऑक्सीडेंट, ओमेगा 3 फैटी एसिड्स ये सब कुछ मिलता है इसमें। आपको देख सकते हैं मैं इससे क्या होता है कि ये देने से बर्ड्स को फ़ायदा ही होता है। और
जितना आप देंगे अपने बर्ड्स को उतना ही बेटर रहेगा आपकी बर्ड्स की हेल्थ के लिए। और ये मिक्स सीड है, मिक्स सीड देखिए, मिक्स सीड्स जो है बहुत ही फ़ायदेमंद होता है आपके बर्ड्स की हेल्थ। इसमें इसमें वो सब कुछ है। भीगने के बाद ही क्या होता है कि आपके चाहे बजीज हों, चाहे कॉकटेल हों, चाहे लव बर्ड हों, ये उसको इजीली खा पाते हैं। देखिए इस वक्त सुबह के वक्त मैंने इसको भिगो के दिया था। मैं चाहूँ तो अभी भी दे सकता हूँ, पर अभी मैं नहीं देना चाह रहा। एक वक्त मैं इनको कंगनी देता हूँ, एक वक्त जो है भीगे हुए ये मिक्स सीड, और ये इधर मेरे अलेक्जेंडर मिंटी और रिक्की अभी 3 महीने के हैं, 3 महीने के पैरट्स हैं ये दोनों। ये देखिए आप, मिंटी है और ये रिक्की और मिंटी जी। ये मैं बर्ड्स को जो है नेचुरल चीज़ें ही देता हूँ, और रिकमेंड भी यही करता हूँ कि जो है बर्ड्स नेचुरल तरीके से ही ट्रीट किए जाए, वो बेटर रहता है। दवाई उनसे जो है नुकसान होता है। तो एक भाई का मैंने अभी कुछ दिन पहले ये देखा था कि भाई चर्बी हो जाती है या एक बाउंडिंग हो जाती है। एक बाउंडिंग के लिए देखिए सबसे उसकी कई वजह होती है। एक बाउंडिंग की वजह ये होती है, सबसे बड़ी वजह ये होती है कि जब आपका बर्ड प्रॉपर एज का नहीं होता, ब्रीडिंग लायक नहीं होता। लाइक अलेक्जेंडर का ले लीजिए। अलेक्जेंडर जो है कम से कम 2 से 1.5 साल में ब्रीडिंग करते हैं। जब तक मेल 2 साल का नहीं हो और फीमेल 1.5 साल की नहीं हो, तब तक अगर आप कराते हैं तो अनफर्टिलिटी और एक बाउंडिंग ये मिल सकती है आपको, इसको देखने को मिलती है। इसीलिए तो मैं आपसे ये कहूँगा कि एक तो प्रॉपर जो है अच्छी एज की, जब तक समझदार नहीं हो तब तक आप ब्रीडिंग नहीं लें, ब्रीड नहीं कराएं, मेटिंग नहीं कराएं। और ये कॉकटेल जो होते हैं, कॉकटेल में कम से कम 1.5 साल का मेल और 1 साल की फीमेल होना ज़रूरी है। कॉकटेल में, लव बर्ड्स में, इनमें ये जो, और ख़ास करके बजीज में ये प्रॉब्लम ज़्यादा आती है, क्योंकि बजीज जो है काफ़ी नाजुक चीज़ें होती हैं। और बजीज हुए, फिंचेस हुए, इनमें काफ़ी नाजुक होते हैं ये, तो इनमें एक बोलने की ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। तो आप कैल्शियम मिनरल्स के साथ आप ये क्ले देख सकते हैं। इसमें ये जो वाइट देख रहे हैं आप, वाइट कलर का, इसमें मैंने जो है कैल्शियम ब्लॉक पीस कर डाल दिया था। और जब मैं ये इनको देता हूँ तो थोड़ा हल्का सा पानी में भिगो कर देता हूँ, ताकि ये इजीली उसको खा सकते हैं। अभी देखिए कितना सॉफ्ट है, हल्का है, कि ये मैं अपने हाथों से भी तोड़ रहा हूँ। ये देखिए हाथों से टूट गया है ये। अब इजीली जो है मेरे बर्ड्स खा लेते हैं। और एक प्रॉब्लम और आती है कि ये देखा जाता है कि अक्सर जो बर्ड्स होते हैं उनकी आँख ख़राब हो जाती है, या आँख में से पानी गिरना और ज़ुकाम, नज़ला। तो उसके लिए देखिए मैं जो है उनको एक बात कहना चाहूँगा, सभी नए या पुराने नए शौकीन जितने भी, उनसे ये कहना चाहूँगा कि नज़ला जो होता है वो 3 वजहों से होता है। तो एलर्जी की वजह से, एक तो केज में अगर गंदगी रहेगी, तो देखिए केज में अगर गंदगी रहेगी तो उसकी वजह से होता है। और ये देखने को मिलता है कि आसपास चींटियाँ हो रही हैं, तो क्या हो रही हैं। तो उसके लिए मैं नेचुरल तरीका बताना चाहूँगा कि नेचुरल तरीका यही है कि आप जो है आप उनको सिर्फ़ और सिर्फ कपूर और नीम की एक पोटली तैयार करें और वो चारों तरफ बांधें। साहिल भाई देखिए, ये स्टिक जो लगा रखी है मैंने अलेक्जेंडर में, ख़ास करके अलेक्जेंडर में जो लगा रखी है, वो मैंने लोहे की रोड लगा रखी है। ये लोहे की रोड लगा रखी है, इसमें ये इजीली बैठते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और
इस तरफ जो है कॉकटेल और इसमें मैंने ऐसे बांस की खिपचियाँ लगा रखी हैं, आप देख सकते हैं। ये मोटी तो नहीं है, बस ये इतनी छोटी है कि ये इजीली बैठ जाते हैं। और वो जो सामने जो देख रहे हैं वो पल्म हेडेड है, वो पल्म हेडेड भी बैठ जाता है, उस पर सब कुछ इजी है। और मैं आपको एक चीज़ और दिखाना चाहूँगा कि नेचुरल जो मैंने जो नेस्टिंग मटेरियल मैंने जो है, मेरा नेस्टिंग मटेरियल आप देख सकते हैं। नेस्टिंग मटेरियल मैंने इसलिए रख रखा है क्योंकि इससे पहले मेरे पास लव बर्ड का एक पेयर था, उसको मैंने भी गिफ्ट कर दिया है किसी भाई को। में कोकोनट हेयर जिसे कहते हैं हम, नारियल के जो बाल होते हैं, खोपरे का जो खोल होता है वो लगा रखा है। और ये Evian AC 400 के नाम से भी मिलता है आपको। उसमें